वेलकम बैक धरती को शो। दिस इज माय थर्ड वीडियो इन यूट्यूब। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले ये श्री तुलसी। यहाँ देखिए एक लाइन है, श्री तुलसी पिए स्वस्थ जिए, श्री तुलसी पिए स्वस्थ जिए 20 ml में। और इधर देखिए इसकी MRP दी गई होगी, यहाँ पे आपको दिख रही होगी। 195 रुपीज़ का आती है। 195 रुपीज़ में आपको ये 20 ml। और इधर देखिए वैसा है, इसमें गाइस 5 तरह की तुलसी ऐड होती है। यहाँ पे देखिएगा, देखिए एक आती है श्याम तुलसी, विष्णु तुलसी, राम तुलसी, नींबू तुलसी और वन तुलसी बेस मटेरियल्स। यहाँ पे देखिए कैमरा जूम कर दिया होगा, यहाँ देखिए ऐसे। और यहाँ देखिए लिखा हुआ है स्वस्थ स्वदेशी अपनाए देश को बचाए। ये गाइडलाइंस है और इधर मेड इन इंडिया। तो ये वही टोल फ्री नंबर है, कॉल करके आप मंगा सकते हैं। तो ज़्यादा वेट नहीं करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ज़्यादा देने का चाहिए नहीं, इसमें टीचिंग ओपिंग नहीं की है। इसके टाइप का स्ट्रक्चर में एक बॉक्स है, ये देखिए मैनुअल तो है, श्री तुलसी का मैनुअल। तो गाइस इसमें ये सारे मैनुअल्स में ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे पढ़ सकते हैं। इसमें ये सारे होता है, आप इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, बहुत चीज़ों में यूज आता है। तो अगर आपको कुछ गैस की प्रॉब्लम है तो आप सुबह उठते हैं तो गर्म पानी में 2 बूंद, इसमें से 2 बूंद डालकर पिएं, 2 ड्रॉप्स। यही सारे इसमें एक्चुअली मेरे हिसाब से 200 के अंदर, 100 या 200 के अंदर से बीमारियाँ ठीक होती हैं। ज़्यादा वेट नहीं करते हैं। इंडिया का हाल ये ऐसे डाला और ये हमारे यहाँ इसका बड़ा यूज होता है। हम इसमें पानी डालकर बर्फ जमाते हैं गाइस। ये देखिए सील्ड पैक है, ये सारा पीछे हुआ इसी, ये सारी चीज लिखी हुई है। देख सकता हूँ, कैमरा जूम कर देगा, ये देखिए। तो ये लिखा अब इसका सील तोड़ता है। ये देखिए, इसको ज़्यादा देर तक कैप इसका खुला नहीं रहना चाहिए, तो इसकी जो इम्यूनिटी शायद खराब हो सकती है। तो ये देखिए वही इसमें लिखा है, तो इससे ज़्यादा खुलते नहीं है, बंद ही कर देते हैं। ये भी आइसक्रीम जमा कर खाएगा, ज़्यादा कुछ नहीं गाइस। तो चलिए बाय। एक बात छूट गई थी गाइस, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। हम हर एक दिन के गैप के बाद ऐसी वीडियो डालते रहते हैं। तो चलिए बाय।